अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्राई कफ, खुशक खांसी के बारे में और इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन ड्राई कफ के लिए कौन सी है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ड्राई कफ यानी खुशक खांसी होती क्यों है। लास्ट में आपको मेडिसिन भी बताता हूँ। जो खांसी है यानी जो ड्राई कफ है, खुशक खांसी है, इसकी वजह ये होती है कि जो हमारी सांस की नाली होती है, अगर किसी तरह का कोई वायरल इन्फेक्शन हो जाए, किसी तरह की इन्फ्लेमेशन हो जाए या कोई वायरसेस बैक्टीरिया सांस की नाली में दाखिल हो जाए, कोई डस्ट पार्टिकल को फॉरेन बॉडी अंदर आ जाए, तो ये एक सेल्फ मैकेनिज्म सिस्टम के तौर पर काम करता है, जिस वजह से खांसी आती है और इसको क्लियर करती है अंदर के सिस्टम को। अगर जो हमारी सांस की नाली है इसके अंदर म्यूकस यानी बलगम बहुत ज्यादा बने और या इसमें सलाइवा थूक की ज्यादा हो, तो इसको भी क्लियर करने के लिए खांसी आती है। तो ये होगी ड्राई